Come learn psychology of Bhagavad Gita with me verse by verse. वर्स 19 में काफ़ी ज़्यादा ड्रामेटिक और काफ़ी ज़्यादा हाई तरीके से बताया जाता है कि जो जो शंख, ड्रम्स, ट्रम्पेट्स जो भी बजाए थे पांडवास की आर्मी ने, उसने ज़मीन और आसमान हिला दिया है। और ये ज़मीन आसमान हिला देने वाली आवाज़ से दुर्योधन के दिल में और दुर्योधन की पूरी आर्मी के सारे सोल्जर्स काफ़ी ज़्यादा हिल जाते हैं। So the psychological insight in this is that it's not the noise that shakes the enemy, it's actually the energy. यहाँ पे हमने सारे वर्सेस में देखा कि पांडवों ने बहुत आराम से अपने शंख बजाए, they did not make too much noise, और उनकी जो आवाज़ थी वो डेफिनेटली कौरवों से काफ़ी ज़्यादा कम रही होगी, बट वो जो एनर्जेटिक वाइब्रेशंस थे उससे सारे सोल्जर्स डर गए थे कौरवों के। तो मॉडर्न टाइम्स में हम बहुत बार क्या देखते हैं कि अगर हमें कुछ चोट पहुंचती है या हमारा ईगो हर्ट हो जाता है या अगर कुछ भी होता है तो हम ऐसी बातें करते हैं कि मैं तो दुनिया हिला दूंगा या मैं ये करके दिखाऊंगा, वो करके दिखाऊंगा। हम इतनी सारी आवाज़ें कर रहे होते हैं, अल्टीमेटली एट द एंड मोस्ट ऑफ द टाइम हम कुछ नहीं करते। तो इस वर्स से हमें यही सीखने मिलता है कि पूरी दुनिया को अगर कुछ दिखाना चाहते हो ना तो शांति से काम करो। जब कुछ करोगे जिसका रिजल्ट आएगा, पीपल विल सी एंड अप्रिशिएट दैट। बहुत ज़्यादा यहाँ वहाँ आवाज़ करने से कोई दुनिया को फर्क नहीं पड़ने वाला है। So rather than using noises, talk with alignment and clarity and you will see that even then silence becomes powerful. और जब आप अपने अंदर से क्लियर हो ना, your energy will definitely radiate to everyone around and your energy will do the talking. So let me know in the comment section if you have found your clarity, and then follow me for more such videos where we will be learning Bhagavad Gita verse by verse.